फैक्ट नंबर 6, बेंगलोर के गुरुमूर्ति एक ऐसे आर्टिस्ट हैं जो सिर्फ टाइपराइटर के अक्षरों, चिन्हों और अंकों का यूज करके बहुत ही सुंदर चित्र बनाते हैं, पेंटिंग बनाते हैं। लेकिन टाइपराइटर में इस तरह से चित्र बनाना बहुत ही मुश्किल सा काम है, क्योंकि छोटी सी गलती होने पर उस चित्र को दोबारा से शुरू करना पड़ेगा, बनाना पड़ेगा। है ना बड़ी ही अनोखी कला। तो ऐसी अनोखी कला हमारे इंडिया में ही पाई जा सकती है। फैक्ट नंबर 7, इजराइल एक इकलौता ऐसा देश है जहां पर मैथ के ऐड सिंबल का यूज नहीं किया जाता है, क्योंकि इजराइल के लोगों का मानना है कि ऐड सिंबल ये ईसाई यानी कि क्रिश्चियन के क्रॉस सिंबल से मैच करता है। इसलिए इजराइल के स्कूल में ऐड सिंबल के लिए ये सिंबल यूज करते हैं, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे।